हेलो दोस्तों। अभी अभी एक न्यूज़ आई है एसएससी की तरफ से। सीजीएल 2019 का जो है स्किल टेस्ट का डेट आउट हो गया है। तो वो इम्पोर्टेंट डेट क्या है, आइए जान लेते हैं। यहाँ लिखा हुआ है द कमीशन हैज़ डिसाइडेड टू कंडक्ट द स्किल टेस्ट ऑफ द एलिजिबल कैंडिडेट्स ऑफ कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल 2019 ऑन 15th नवंबर एंड 16th नवंबर ऑन पैन इंडिया बेसिस। इट मीन्स 15 एंड 16 तारीख को जो होगा आपका स्किल टेस्ट होगा। जो भी बच्चे हमारे मतलब लिस्ट 3 लिस्ट 4 में हैं, जो भी स्किल टेस्ट के लिए सेलेक्ट हुए थे, उनका 15 और 16 नवंबर को होगा एग्ज़ाम। सो गाइस आप लोग रेडी हो जाएं और अच्छे से प्रिपरेशन करें, टाइपिंग स्पीड को बढ़ाएं और जो भी एमएस वर्ड एक्सेल जो भी सीखना है वो सीखें। ऑल द वेरी बेस्ट गाइस। थैंक यू।